a new course on essay ethics and answer writing, and also I would be covering in society part. And this course is for free. All you have to register yourself with Plutus IS. My name is Dr. Huma Hassan, and I am introducing a new course on essay ethics and answer writing. And also I would be covering in society part. And this course is for free. All you have to register yourself with Plutus IS. And let's discuss what is there in this course. So every Saturday there will be a class for 3 hours. Okay, so 3 hours ke liye aapki classes rahengi. Indian society, ethics, NSA and total mentorship. तो आपको ये सारा चीज़ें कवर किया जाएगा. वंस आई हैव टॉट एनी टॉपिक, फॉर एग्जाम्पल मैंने ऐसे में आपको कुछ थीम्स के ऊपर क्लासेस दी, उसके बाद टेस्ट होगा. टेस्ट विल बी अगेन ऑन सैटरडे. तो एक दिन आपका टेस्ट होगा, फिर अगले दिन उसी टेस्ट पे डिस्कशन होगा, एंड आई विल इवैल्यूएट योर पेपर इन जस्ट फ्रंट ऑफ यू. ओके, ऐसे नहीं है कि यू विल गिव योर टेस्ट एंड आई वुड बी जस्ट सिंपली giving you some remark. Aise nahi hoga. Fine. So that is something you have to keep in your mind. So bahut hi personalized attention aap logo ko milega, and this is actually a core objective also about my program. So there will be a personalized attention. You will have dynamic preparation, interactive learning. And there will be a continuous evaluation on your performance. So as I was saying that I would be covering Indian society. So first I will teach you about Indian society. Okay. So Indian society ka, let's see, syllabus. Salient features of Indian society. So before understanding what is Indian society, we do have to have some basic understanding what is society. So I'll be giving you conceptual clarity on society by different perspectives, by different definitions of thinkers, and then we would talk about diversity of India, role of women and women's organization, population associated issues, poverty, development and legacy, effects of globalization on Indian society, social empowerment, communalism, regionalism and secularism. So these are broader topics. Okay, let's see 2023 mein UPSC ne kis tarike se questions puche the. Okay, so do you think that marriage as a sacrament is losing its value in modern India? How you have to write this answer? Not in a general manner, but in a manner in which you can actually articulate your thoughts with your stand. Because the demand of the question is, do you think marriage as a sacrament is losing its value in modern India? तो इन सारे ऐसे क्वेश्चंस को आपको हैंडल कैसे करना है, आपको आंसर कैसे लिखना है. दिस इज फॉर 10 मार्क्स, सो 150 वर्ड्स में आपको ये आंसर लिखना होगा. ये सब आई एम गोइंग टू टीच यू इन दिस क्लासेस. ओके, एक्सप्लेन व्हाई सुसाइड अमंग यंग वुमेन इज इंक्रीजिंग इन इंडियन सोसाइटी. चाइल्ड कर्लिंग इज नाउ बीइंग रिप्लेस्ड बाय मोबाइल फोन्स. डिस्कस इट्स इंपैक्ट ऑन द सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन. डज अर्बनाइजेशन लीड टू मोर सेग्रीगेशन मार्जिनाइजेशन ऑफ द पुअर इन इंडियन मेट्रोपोलिसिस. Okay, so these are questions which requires depth understanding. ऐसे नहीं है कि आपने कुछ points पढ़ा है newspaper में, आपने current affairs base पे पढ़ा है और आपने बस simple answer कर दिया तो आपको कुछ अच्छे marks मिलेंगे. और इतने easy होते हैं ये topic अगर आप थोड़ा सा answer writing skills पे focus कर लेंगे, you'll be able to get good marks here. Okay, so this is for your Indian society, and let's see for now ethics. ओके, एथिक्स में आपका क्या रोल रहता है? सी, अगर आपने एथिक्स की अच्छी प्रिपरेशन कर ली है, मोर और लेस आपका एसे का पेपर प्रिपेयर हो जाता है. ओके, फिलोसोफर पार्ट कैसे लिखना है, आपको उसमें स्टैंड कैसे लिखना है, द टोन ऑफ योर आंसर्स इन एसे, यू कैन लर्न इट इफ यू हैव केयरफुली एंड विद अ स्मार्ट अप्रोच प्रिपेयर, इफ यू हैव प्रिपेयर एथिक्स का पेपर. तो एथिक्स प्लस इंडियन सोसाइटी डेफिनेटली विल हेल्प यू to write fantastic fabulous essay. बस आपको थोड़ी सी स्किल्स लर्न करनी है और आई एम गिविंग यू माई 100% गारंटी ऑन दैट कि अगर आप एक भी क्लास मिस नहीं करोगे,
इवैल्यूएट रहोगे, फॉर एग्जांपल जो भी मैं फीडबैक आपको दे रही हूँ आपकी इवैल्यूएशन प्रोसेस पे, उस पर आप काम करते हो, टेस्ट रेगुलर देते हो, आप खुद अपना रिजल्ट देखोगे कितनी इम्प्रूवमेंट होगी आपकी इन आंसर राइटिंग. ओके, दिस इज 100% श्योर एंड आई एम कॉन्फिडेंट कि अगर आप लोग मेहनत करोगे तो आप खुद ही कुछ ही दिनों में रिजल्ट्स देखने लगोगे. ओके, सो एथिक्स का पार्ट, एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड. सो ये सारा का सारा सिलेबस कवर अप होगा आप लोगों का, जिसमें कुछ भी नहीं छोड़ा जाएगा. ओके, दैट इज वाई 27 क्लासेस है, और हो सकता है कि अगर मुझे लगेगा कि रिक्वायरमेंट ज्यादा है तो क्लासेस बढ़ भी जाएंगे एंड 3 आवर्स. ओके, सो ये इसका एथिक्स का पेपर है. एंड लेट्स जस्ट सी फ्यू क्वेश्चन हियर. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय मॉरल इंटीग्रिटी एंड प्रोफेशनल एफिशिएंसी इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस इन इंडिया? इलस्ट्रेट विद एग्जांपल्स, सुटेबल एग्जांपल्स. सुटेबल एग्जांपल्स देने होंगे यहाँ पे बताने के लिए कि भाई मॉरल इंटीग्रिटी क्या है एंड प्रोफेशनल एफिशिएंसी इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस इन इंडिया. तो ये सारे क्वेश्चन थोड़े डायनेमिक रहते हैं, इस पर आपका फिलोसफिकल कॉन्सेप्ट है, कोई एथिकल कॉन्सेप्ट है, और उसके पास आपका एप्लीकेशन है, राइट? तो ये कॉन्सेप्ट आप पढ़ोगे मॉरल इंटीग्रिटी इन इन अप्लाइड मैनर. फिर इसमें आपको कुछ एग्जाम्पल लेने के बाद एक्सप्लेन करना होगा. तो ये सारी चीजें अंडरस्टैंडिंग तभी आती है जब आपको डिमांड ऑफ द क्वेश्चन पता रहता है. ओके, सो आई वुड से एसे और आंसर राइटिंग इज ओनली स्किल विच वन नीड्स टू लर्न. तो मेरा पूरा फोकस आफ्टर गिविंग कंप्लीशन ऑफ इंडियन सोसाइटी का पार्ट, एसे के ब्रॉडर थीम्स को आपको पढ़ाने के बाद और आपका एथिक्स का सिलेबस कवर अप कराने के बाद, मीनवाइल बीच में ही मैं आपको ये स्किल टीच करूँगी, बिकॉज ये एक स्किल्स है. राइटिंग इज एन आर्ट. ये आप किसी भी तरीके से कोई भी कितनी सारी बुक्स पढ़ लें, यू नो यू डू लॉट ऑफ रोड लर्निंग, ये आपको हेल्प नहीं करेगा. What would eventually help you? Your skills, writing skills. कैसे जो thoughts आपके दिमाग में हैं आप उसे coherent manner में लिखो, वो लिखने के लिए आपको अभी से बहुत practice करनी होगी, क्योंकि exam के time जब होगा आपके पास बहुत सारा time नहीं रहेगा. You need to be a mechanical over there. Okay, तो आपके बस आपके अगर आपने बहुत सारी practice करी है तभी आप वहां पे अच्छा परफॉर्म कर पाओगे. तो यहाँ पे क्या करना है, अभी इस क्लास में हमको स्किल्स पे काम करना है. फाइन, सो चाहे वो ऐसे हो या आंसर राइटिंग हो, आपको समझना क्या है, वी नीड टू फोकस ऑन एग्जामिनर माइंड. हाउ यू वुड फोकस ऑन एग्जामिनर माइंड? क्वेश्चंस आर रिफ्लेक्शन ऑफ एग्जामिनर माइंड. ठीक है, तो आपका आपको क्वेश्चन का डिमांड समझना आना चाहिए. तो उसकी भी कुछ टेक्निक्स है दैट आई वुड बी टीचिंग यू. You need to understand, explore, question, analyze, debunk question. Then you need to focus on the content and structure, okay? And you have to be very attentive towards facts and your argument which you are producing in your answer. आपको focus करना होता है introduction में, body में, and then conclusion. अगर हम एसी में बात करते हैं तो बहुत सारे पैराग्राफ्स हो जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल इंट्रोडक्शन. सो व्हाट इज इंट्रोडक्शन? इंट्रोडक्शन इज दैट वन क्रूशियल आई वुड से पैराग्राफ जो कि कंप्लीटली टोन सेट करता है आपके एसे के लिए. ओके, तो कितना आपने क्वेश्चन समझा है, चाहे वो आप आंसर राइटिंग में कर रहे हैं, चाहे आप एसे का कोई टॉपिक कर रहे हैं, तो जो आपसे पूछा गया है कि आप उसी के बारे में बात कर रहे हैं. आपकी थीसिस इज लाइक व्हाट यू आर गोइंग टू राइट इन योर आंसर. सो इंट्रोडक्शन बहुत कैची होना चाहिए, आपको पता ही होगा. इंट्रोडक्शन शुड बी पैरा, लाइक यू नो यू नीड टू पैरा फ्रेज व्हाट इज बीइंग आस्क्ड, और उसके बाद आपका व्यू पॉइंट. तो एसे का इंट्रोडक्शन बहुत डिफरेंट होता है, और जब आप आंसर्स लिखते हैं लाइक यू नो फॉर 150 वर्ड्स या 250 वर्ड्स, उनका इंट्रोडक्शन बहुत डिफरेंट होता है. ओके, तो ये सारे कुछ पॉइंट्स अगेन हम लर्न करेंगे. देन यू हैव बॉडी. सो आई वुड बी टीचिंग यू व्हाट इज टॉपिक सेंटेंस, हाउ यू नीड टू प्रोवाइड डिटेल्स टूवर्ड्स योर टॉपिक सेंटेंस, हाउ यू नीड टू कंक्लूड योर सेंटेंस.
सो ऐसे नहीं है कि बॉडी वन में कंक्लूजन नहीं होता है. सो बॉडी वन इज ऑल्सो अ पैराग्राफ. तो उसमें आपका इंट्रोडक्टरी लाइन भी होता है, उसमें आपके एग्जाम्पल्स भी होते हैं, और फिर वही बॉडी वन को आपको कवर, आपको क्लोज भी करना होता है. ओके, सो ये सारे स्किल्स हैं जो हमको लर्न करने हैं. ओके, एंड देन हाउ यू हैव टू कंक्लूड योर आर्ग्यूमेंट. सो इतना इजी नहीं है जितना हम लोग समझते हैं. हम लोग जनरली क्या करते हैं, एस्पिरेंट्स दैट यू नो दे गेट नॉलेज, पहले तो वो इस नॉलेज का जो एक उनका एक डिलेमा रहता है, ये भी बुक पढ़ ले, वो भी बुक पढ़ ले, बहुत सारे रिसोर्सेज कलेक्ट करते रहते हैं. वो इतना नीडफुल नहीं है. आप उतना ही सोर्सेज रखो जितना आप रिवाइज कर सको, और जितना आप अच्छे से उसको प्रोड्यूस करवाओ बाय राइटिंग. ओके, सो सोर्सेज कम रखते हुए ज्यादा प्रैक्टिस करनी है आंसर राइटिंग के ऊपर, क्योंकि आंसर राइटिंग जब आप करने लगोगे, ऐसे राइटिंग जब आप करने लगोगे, तभी आपको क्लैरिटी आएगी कि अभी तक आप जो कर रहे थे वो इतना फ्रूटफुल नहीं है. क्या आप कर रहे थे? आप सिर्फ नोट मेकिंग कर रहे हो या सिर्फ रीडिंग कर रहे हो. अब आपको समझना है कि जो आपने अब तक पढ़ा है उसको हम उसको एब्जॉर्ब कैसे करेंगे. एब्जॉर्ब आपका तभी हो पाएगा जब आप उसको लिख रहे हैं, उसको जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं. ठीक है, सो दिस इज व्हाट यू विल से. मैं बहुत डीपली आपको समझाऊंगी कि कैसे आप मैकेनिकल हो सकते हैं. आप कोई भी क्वेश्चन पढ़ के, कोई भी क्वेश्चन हो, चाहे वो एसे हो, एसे का पार्ट हो, चाहे वो एथिक्स का पार्ट हो, चाहे वो इंडियन सोसाइटी का पार्ट हो, आप अपना इंट्रोडक्शन लिख सकते हो. सो जर्नल स्टेटमेंट्स कैसे लिखा जाता है, व्हाट इज थीसिस स्टेटमेंट, व्हाट इज एंड हाउ यू आर गोइंग टू हाईलाइट योर मेन पॉइंट्स, एंड देन ऑल्सो यू विल हैव बॉडी पैराग्राफ. So, what is topic sentence? Support with explanation and example. So, आपने कोई एक argument दिया, उसको support करने के लिए आप क्या explain कर रहे हो और क्या examples आपने दिए. तो ये सारी चीजें हम समझते हैं. तो paragraph one में, paragraph two में, and then paragraph three. So, then again some another point, फिर explanation, and then फिर example, concluding sentence, and conclusion. So your conclusion and your essay has to be in sync. So ye dono bilkul ek dusre ko complement karna chahiye. So restate thesis, jahan se aapne baat shuru kari thi aap wahi pe khatam kar rahe hain. Summary of the main points, jo aapne kaha ki ye is essay mein main ye main points discuss karunga, wahi uska aapne summary bataya, and then final comment. Okay, so this is what you people have to learn. As I have said that your introduction is the most important point, okay? वो बहुत interesting रहना चाहिए. किस तरीके से आपको introduction लिखना है? There is lot of importance to introduction, okay? The introduction paragraph on essay is the first paragraph of the paper. तो ये एक पहला चीज़ है जो definitely आपके reader इसको read करता है, ठीक है? So ये सारी हम discussion करेंगे, okay? किस तरीके से हम अपना आंसर लिख सकते हैं, अपना इंट्रोडक्शन को इंटरेस्टिंग बना सकते हैं. ओके, बॉडी वन में आपको क्या करना है, बॉडी टू में क्या करना है, ऑल दिस पॉइंट आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट. ओके, सो विद रिस्पेक्ट टू आंसर राइटिंग, जो मैं हमेशा अपने एस्पिरेंट्स को बताती हूँ कि आप लोगों को शुरुआती से 7 C's ऑफ आंसर राइटिंग आने चाहिए. ओके, व्हाट इज दैट 7 C's ऑफ राइटिंग, लेट्स सी. जो भी आर्ग्यूमेंट आप बता रहे हैं, जो भी आप लिख रहे हैं, इट हैज टू हैव क्लैरिटी. तो वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, वेग नहीं होना चाहिए. आपके दिमाग में जो बातें हैं और जब आप उसको लिख रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए कि व्हेन आई एम रीडिंग इट सो आई एम गेटिंग कंफ्यूज कि लिख क्या रहे हो. दैट मीन कि आपका स्ट्रक्चर भी ठीक होना चाहिए, आपका ग्रामर भी ठीक होना चाहिए, और कम से कम शब्दों में अपने आप को बात कहनी है. सो क्लैरिटी, तो जो पूछा गया है वही आप बता रहे हो. सो यू नीड टू बी वेरी क्लियर अबाउट योर मैसेज. सो वॉट इज द पर्पज इन कम्युनिकेटिंग, क्या बात कहना चाह रहे हैं. सो यू हैव टू बी वेरी क्लियर, एंड इन ऑर्डर टू बिकम क्लियर वॉट यू कैन डू, ट्राई टू मिनिमाइज द नंबर ऑफ आइडियाज इन ईच सेंटेंस. ओके, तो आपका
कुछ कोर आइडियाज, कुछ कोर पॉइंट्स होने चाहिए जिसके ऊपर आप बात कर रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं कीजिएगा कि बहुत सारे आइडियाज है आपके माइंड में, बहुत सारे पॉइंट्स है और आप एक ही पैराग्राफ में उसको लिख रहे हैं। आप एक पैराग्राफ की बात करिए, एक एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट की बात करिए एक पैराग्राफ में। आप दो इम्पॉर्टेंट बात भी कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंस, अगर आपको पॉवर्टी और एजुकेशन में कनेक्शन बताना है तो आप यही बताइए कि अगर हाई लेवल ऑफ पॉवर्टी है तो हाई लेवल ऑफ इलिटरेसी भी होगा। इसका यही एक पॉइंट आपका सेंट्रल पॉइंट है। आप पॉवर्टी को अनएम्प्लॉयमेंट के साथ, पॉवर्टी को आप दूसरों सोशल प्रॉब्लम्स के साथ एक पैराग्राफ में एसोसिएट अभी मत कीजिए। अगर आप एक पैराग्राफ को क्लैरिटी लाना चाहते हैं तो पॉवर्टी एंड एजुकेशन, इसी को आप एक्सप्लेन करते हुए कोई रिपोर्ट्स के बारे में बात करिए, एक्सप्लेन करिए, फिर एग्जाम्पल दीजिए। जब आपका ये एग्जाम्पल खत्म हो गया तो आप उसी पैराग्राफ में दूसरा पॉइंट भी लेके आ सकते हैं, बट फिर आपको कोई सपोर्टिव एक्सप्लेनेशन देना होगा विद एग्जाम्पल, तब क्लैरिटी आती है। ओके, सो वन ऑफ द सीज इज यू नीड टू बी क्लियर। ओके, सो व्हाट यू आर ट्राइंग टू से आई शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड, देन बी कंसाइज। So when you are concise in your communication, you stick to the point and keep it brief. Then you have to be concrete. Your message or your ideas has to be concrete. Find so clear picture what you are telling. So there are details, but वो सारी details मत दीजिए अपने points में जो necessary नहीं है या बहुत सारी है। एक दो points पे आपको बात करना है। Okay? So your idea has to be concrete and the information which you are giving, it has to be correct. So when your communication is correct, it fits your audience. So it's mean ki aapka structure bilkul theek hona chahiye, aapke body 1, body 2 examples aapne sahi quote kare ho, to correct information bhi aap de rahe with correct structure. Okay, then you need to be coherent. Coherent mean ke aapka introduction body 1 se connected ho, body 1, body 2 से, then body 3, body 4 and conclusion. And even in paragraph, आपने एक line बोला, तो जो line आपने first statement बताया, वो line दूसरे line से connected हो रहा है. So, you need to be coherent. और ये सबसे difficult goal होता है answer writing में achieve करने के लिए. तो coherence को आप ऐसे भी समझ सकते हैं that it is like a flow in your answer. Okay, so as if you are just reading a story book or you are reading an essay, very very good essay, aur usme aapko sab kuch baat samajh mein aa rahi hai, sab kuch ek dusre se connected hai. Okay, so this is coherence, that's what you have to understand, and you need to give complete information. Okay, to ek aapko complete information deni hai. Aisa nahi kariye ki aapko ek point bata rahe hain aur uske upar koi explanation nahi hai. So again, that is another part which you have to learn about, and the tone of your answer. Okay, so kis tarike ka tone hona chahiye aapke answer mein, because writing bhi ek tone set karti hai. Okay, aap argumentative hai, aapka stand neutral hai, aap kisi baat ko like you know agree kar rahe ho, disagree kar rahe ho, so all those important points which you have to learn. So for example, let's see one topic here. So thinking is like a game, it does not begin unless there is no opposite team. So it is just reflecting on critical thinking. Okay, critical thinking mein kya rehta hai ke aapke paas hamesha multiple points rehte hain. Okay, so thinking is like a game, it does not begin unless there is an opposite team. For example, functionalism. So functionalism is a theory which says that every part is connected in society. So सारे के सारे लोग बहुत connected हैं एक दूसरे के, and every individual has its role. And every individual is playing a significant function by because of which society is functioning. So this is a functional theory. तो इसमें इसमें functionalism जो एक theory है, they do not recognize exploitation or poverty or conflict. Okay, then you have a conflict theory. Conflict theory says that there is not an equal distribution of wealth and there are have and have not. So ab yahan pe kya hua, two perspective hua on the topic of society. Okay, so dusre teesre aur perspective bhi hai, bahut sare perspectives hai.
तो अब यहाँ पे ये बात कहना चाह रहे हैं कि आपका जो पॉइंट है, ओके, आपका जो थॉट प्रोसेस है उसके साथ और भी बहुत सारे कुछ और थॉट प्रोसेस हो सकते हैं, ठीक है, और पॉइंट्स हो सकते हैं, और उसमें आपका क्रिटिकल थिंकिंग कैसे डेवलप होगा. सो दिस इज व्हाट ब्रॉडली वी डिस्कस, राइट. सो मैथमेटिक्स इज द म्यूजिक ऑफ रीजन. नॉट मेनी पॉइंट्स आर देयर, तो हम एक एक पी वाई क्यू के टॉपिक को डिस्कस करेंगे. एटलीस्ट ऐसे के हम 5 ईयर्स तक के ऐसे के हम 5 ईयर्स तक के टॉपिक को कंप्लीट करेंगे. फाइन. सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू प्रिपेयर फॉर दिस प्रोग्राम. तो बहुत आई बिलीव के एक इंटरेस्टिंग कोर्स होने वाला है. ओके, मोस्ट ऑफ द टाइम माई एस्पिरेंट्स कम एंड दे ऑलवेज सेज के मैम एथिक्स को, सोसाइटी को किस तरीके से हमको पार्ट करना है. सो आई टी सोशोलॉजी एंड एंथ्रोपोलॉजी एज एन ऑप्शनल. सो वाइल आई एम एक्सप्लेनिंग दैम अबाउट दोज कंटेंट, वहीं पर मैं उनको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि आपको ये पार्ट कैसे कवर अप करना है, क्योंकि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और ईजी टॉपिक रहता है. इट्स जस्ट कि आपको थोड़ी सी स्किल्स सीखनी है और आपको कंसिस्टेंट रहना है, ठीक है. सो इसीलिए आई एम इंट्रोड्यूसिंग, Plutus Hires इज इंट्रोड्यूसिंग दिस प्रोग्राम फॉर फ्री ऑफ कॉस्ट. आप अपने आप को रजिस्टर कराइए, फॉलोइंग डिटेल्स विल बी शेयर आपको, एंड लेट्स टुगेदर क्रैक दिस एग्जाम विद गुड स्कोर. थैंक यू.